بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين مراد سعيد آپ کو این ایچ اے کی ٹیم کو خرم آپ کو آپ کی ٹیم اور انعام آئی جی آپ کی بہت بڑی ذمہ داری ہے آپ کو میں آج خاص طور پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں اگر میں اپنی منسٹریز میں دیکھوں کہ کون سی منسٹری وہ ٹاپ تین منسٹریز میں سب سے بہتر پرفارمنس تھی تو مجھے کوئی شک نہیں اس میں کہ این ایچ اے اور مراد آپ کی منسٹری نے زبردست پرفارمنس دی سب سے پہلے میں آپ کو پوائنٹ بائی پوائنٹ بتاتا ہوں کہ یہ جو آج ہم نے اس کی انوگریشن کی ہے کہ اس کا پاکستان کو کتنا فائدہ ہے سب سے پہلے یہ کہ یہ وہ ہمارا جو جس طرح ملک کی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ ساری ڈیولپمنٹ لاہور کے اوپر پنجاب کی میں خاص طور پہ بات کر رہا ہوں اور پھر پاکستان کی بھی وہ ساری جی ٹی روڈ پنڈی سے لاہور اور پھر لاہور سے کراچی جو وہ اس ساری ڈیولپمنٹ یہ جو ایسٹرن روٹ کہتے ہیں جو سی پیک کا بھی ایسٹرن روٹ ہے زیادہ ڈیولپمنٹ اس طرف ہوئی ہے اور بدقسمتی یہ ہے کہ کبھی کسی نے دیکھیں ملک بنتے ہیں لانگ ٹرم پلاننگ سے اگر آج چائنا کی کامیابی ہے تو چائنا کی یاد رکھے کہ انہوں نے 30 سال کا آگے پلان بنایا ہوا ہے کہ انہوں نے آج جب آپ کا پلان 30 سال کا بن جاتا ہے وہ آپ کا روڈ میپ بن جاتا ہے اور اس کے پھر جب آپ مطابق چلتے ہیں تو آپ پھر یہ پلان کرتے ہیں کہ ہم نے کیسے سارے ملک کو اکٹھا ڈیولپ کرنا ہے اگر ہم یہ لانگ ٹرم پلاننگ نہیں کرتے ہیں تو پھر وہ ہوتا ہے کہ ایک تھوڑے سے علاقے بہت ڈیولپ ہو جاتے ہیں اور باقی ملک پیچھے رہ جاتا ہے اور پھر تھوڑے سے لوگ بڑے امیر ہو جاتے ہیں اور باقی لوگ غریب ہو جاتے ہیں یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے بدقسمتی سے جو جس کو ڈیولپنگ ورلڈ کہتے ہیں وہ ساری ڈیولپنگ ورلڈ کا یہ مسئلہ بنا ہوا ہے کہ تھوڑے سے لوگ بہت امیر باقی لوگ غریب ایک دو علاقے کے اوپر سارا سرمایہ کاری باقی علاقے پیچھے رہ گئے کبھی بھی کوئی ملک اس طرح ترقی نہیں کر سکتا اور ہمارا 60s کے اندر میں یہ کہوں گا کہ ہماری زبردست پلاننگ کمیشن تھی لانگ ٹرم پلاننگ تھی پاکستان کی آج بھی دیکھ لیں 60s کے اندر سب سے بڑے بڑے منصوبے بنے ہیں پاکستان کے اس کے بعد کبھی اس طرح کی پلاننگ نہیں ہوئی تو یہ جو ہم اس کی جو سب سے بڑی آج مجھے خوشی یہ ہے کہ یہ اس علاقے کو کنیکٹ کر رہا ہے جو پیچھے رہ گیا یہ وہ علاقہ ہے جو کہ جدھر کے لوگ پاسماندہ اس لیے رہ گئے ہیں کیونکہ ان کو لوگ بھول گئے ہیں کہ وہ علاقے وہ ہیں جدھر ہر قسم کی جو وہاں سے پیسہ بناتا ہے میاں والی سے ڈی آئی خان سے جس کی سٹینڈرڈ آف لیونگ اوپر جاتی ہے وہ آکے لاہور اسلام آباد میں رہنا شروع کر دیتا ہے وہ اپنے بچوں کو وہاں لے آتا ہے کیونکہ تعلیم اس کو زیادہ اچھی ہوتی ہے ہسپتال بہتر ہوتے ہیں اور ان علاقوں کے ہسپتال بھی نیچے چلے گئے ان کے اندر تعلیم کا نظام بھی نیچے چلا گیا تو وہ پھر وہ ایک سائیکل بن جاتا ہے غربت کا وہ سارا جب آپ کا ٹیلنٹ اٹھ کے اس ادھر سے علاقے سے نکل جائے تو وہ علاقہ نے تو پیچھے رہنا ہے تو یہ جو کنیکٹیوٹی یہ جو ویسٹرن روٹ کی سی پیک کی ہے اور یہ جو پہلا فیز کمپلیٹ کیا ہے ڈی آئی خان تک اس کا بہت فائدے ہوں گے آنے والے دنوں میں سالوں میں آپ کو پتا چلے گا کہ کس طرح یہ سارے علاقوں کی سٹینڈرڈ آف لیونگ اوپر جائے گی 7 گھنٹے سے 3 گھنٹے پہ جب ٹائم کم ہو جائے گا ٹریول کا اس کے اپنے بہت بڑے فائدے ہوں گے یہاں اکنامک ڈیولپمنٹ بھی ہوگی لوگوں کی ضرورت نہیں پڑے گی دور جانے کی اور پھر کیونکہ یہ کنیکٹ ہو جائیں گے اور ان کا فاصلہ کم ہو جائے گا تو یہاں خود ڈیولپمنٹ شروع ہو جائے گی پھر ہم نے ہیلتھ کارڈ نکالا ہے جو بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے مجھے یاد ہے میاں والی میں بار بار مجھے لوگ کہتے تھے کہ ہمیں جی میاں والی میں سے جا کے اسلام آباد ہاسپٹل جانا پڑتا ہے یا پنڈی تب تک مریض وہ کئی مریضوں کا راستے میں ہی بیچارے وہ دم توڑ جاتے ہیں تو ایک ہیلتھ کارڈ سے فائدہ یہ ہوگا کہ اب ہر پنجاب کے خاندان کو مارچ تک ان کے پاس ہر خاندان کے پاس 10 لاکھ کی ہیلتھ انشورنس آ جائے گی اس کا مطلب یہ ہوگا
कि अब प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल जाएंगे मियांवाली जैसे डीआई खान जैसे इलाकों में, क्योंकि उनके पास लोगों के पास जब पैसे होंगे अपना इलाज करवाने के लिए तो वो हॉस्पिटल्स हर जगह प्राइवेट सेक्टर जाएगा जो पहले नहीं जाता था। पहले तो वो सिर्फ बड़े बड़े शहरों में हॉस्पिटल बनाते थे। तो उससे एक तो हमारा हेल्थ पूरा एक सिस्टम नेटवर्क बन जाएगा, हुकूमत के पास तो नहीं पैसे के इतने ज्यादा हॉस्पिटल बनाए, तो प्राइवेट सेक्टर आएगा हेल्थ कार्ड की वजह से। तो ये जो हेल्थ कार्ड है ये हेल्थ कार्ड नहीं है, ये हेल्थ सिस्टम है। इसके साथ पूरा एक हेल्थ सिस्टम बन जाएगा, जो बहुत बड़ा मसला है पाकिस्तान में। हमारी बड़े शहरों से बाहर निकले हैं तो वहां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स खाली पड़े होते हैं, डॉक्टर्स नहीं होते, वो जाते नहीं है डॉक्टर्स, और खास तौर पे जितने दूर दराज इलाके वहां तो डॉक्टर्स जाते नहीं। तो लोगों बेचारे लोग महरूम हैं इलाज से। तो जो बुनियादी स्टेट की जिम्मेदारी है कि लोगों को उनकी सेहत का ध्यान रखे, उनको उनके बच्चों की तालीम हो, उनको इंसाफ मिले, ये बुनियादी जरूरियात है। तो इसमें एक हेल्थ कार्ड बहुत बड़ा है, और ये जो दूसरी कनेक्टिविटी है इससे वो सारे इलाके को बहुत फायदा होगा। और इससे हमने जो भी अब दूसरी बात जो मुराद आपने की, देखें लोग, मैं 25 साल पहले से लगा हूं कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला करप्शन है, ये सबसे बड़ा मसला है। अब ये जो आपने एनएचए आप देख लें तो इसके सामने अब पाकिस्तानी कौम को समझ आ जाएगी कि जब एक इदारे से आप करप्शन निकालते हैं तो आवाम को कितना फायदा होता है। सबसे बड़ा फायदा क्या हुआ है कि उतने ही पैसे में जितने पैसे पिछले लोगों ने खर्च किए थी दुगनी सड़कें बना दी हैं। आप ये सोचें कि 2013 में कीमतें क्या थी चीजों की और आज 2021 में क्या कितनी कीमतें ऊपर चली गई हैं। और अगर इतना इतना फासला बढ़ गया कीमतों का तो ये कैसे हो गया कि आज सस्ती सड़कें बन रही है बनिस्बत 2013 के? इसका मतलब किसी की जेब में बहुत ज्यादा पैसा जा रहा था, इसलिए सड़कें नहीं बन रही थी कि फायदा पहुंचाने के लिए, क्योंकि रिमोट एरियाज में सड़कें बनानी चाहिए थी जो हम बना रहे हैं। बलूचिस्तान में सड़कें बनानी चाहिए थी, बलूचिस्तान के लोगों को सही एहसास है महरूमी है कि इतना बड़ा इलाका है वहां सड़कें नहीं बनती, सड़कें सारी उधर ही बन जाती हैं जिधर पहले ही खुशहाली है। तो सड़कें वहां इसलिए नहीं बनती थी कि उन्होंने पाकिस्तान की लॉन्ग टर्म फ्यूचर या मुल्क को ऊपर उठाना था, सड़कें बनती थी पैसे बनाने के लिए। और यह वाजे हो गया कि कैसे हो सकता है कि 2013 में सड़कें ज्यादा महंगी हो बनस्बत 2021 में। इसका मतलब बहुत बड़ा बीच में पैसा बनाया जा रहा था। और यह जो अभी मुराद ने बताया कि यानी कई जगह पे फोर लेन के ऊपर दुगना खर्चा था तब, या दुगने से ज्यादा चार लेन के ऊपर 2013 में जो कॉन्ट्रैक्ट थे, और ये वेबसाइट के ऊपर है, दुगने से ज्यादा पैसा खर्च किया गया पर किलोमीटर जो आज है। तो इसका मतलब कि ज्यादा सड़कें बन सकती थी अगर पैसा चोरी ना होता। फिर इन्होंने दूसरी चीज क्या बताया कि जो रेवेन्यू है वो दुगना कर दिया इन्होंने, एनएचए का जो रेवेन्यू है वो दुगना हो गया। क्या कैसे हुआ ये? करप्शन खत्म करके। और फिर इन्होंने जो तजावजात थी, जो इंक्रोचमेंट थी एनएचए की जमीन पे, वो कितनी? 5 अरब से ज्यादा इन्होंने जमीन छुड़वाई है जिसके ऊपर कब्जे किए हुए थे। तो वो जाहिर है वो मिलके हुआ था, एनएचए के अंदर लोग बैठे हुए थे जिन्होंने मिलके कब्जे करवाए हुए थे। तो ये सारा रिफ्लेक्ट करता है कि जब आप एक ईमानदारी से काम करें, और ईमानदारी क्या, ई टेंडरिंग कर दी, आज सारे टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर सकते हैं, पहले क्यों नहीं की? तो ई टेंडरिंग की वजह से बिडिंग ठीक हो गई, बीच में जो पैसा बनता था वो कम हो गया। तो इसलिए मैं आज आपको, मुराद आपको, और फिर से एनएचए खुर्रम आपको, आपकी सारी टीम को मैं बिल्कुल आज इसलिए खराज तहसीन पेश करता हूं कि ये आपने साबित है, ये फिगर्स जो दिए आपने मुराद, ये पब्लिश करें अखबारों में, बार बार लोगों को बताएं कैसे हो सकता है कि 2013 में सड़कें ज्यादा महंगी बन रही है 2021 से, और फिर कितना पैसा बना है, ये भी लोगों को पता चलना चाहिए कि अगर आप असेस करें तो मैंने जो अभी आपने फिगर्स दिखाई हैं, मैं कैलकुलेट अपने जेहन में कर रहा था कि कम अज कम
1,000 अरब रुपया जेबों में गया लोगों की। जरा सोच लें कि 1,000 अरब रुपया एक मकरूज मुल्क लोगों की जेबों में डाल रहा था। इससे ज्यादा बड़ा जुल्म क्या हो सकता है कि हम एक तरफ कर्जे ले रहे हैं, ऊपर से ये इतनी इतनी महंगी सड़कें क्योंकि इन्होंने पैसे बनाने थे। और ये भी मैं कहना चाहता हूं कि इन्होंने जिस तरह काम किया, हमने सोचा भी कि नैब को दें, लेकिन काम ऐसा किया है कि आप अगर अदालत में जाएंगे तो ये वो कहेंगे जी हमने टेंडरिंग, हमने तो सारे प्रोसेस पूरे किए हैं, तो तरीके इन्होंने किए होते हैं। बहरहाल मैं जो आखिर में बात करना चाहता हूँ मुराद, ये जो डेवलपमेंट होती है, फिर से मैं रिपीट करता हूँ, डेवलपमेंट हमेशा इंक्लूसिव होती है, जो अंग्रेजी का लफ्ज है, कि सारी कौम डेवलप होती है, एक तबका डेवलप नहीं होता। तो हमारी पूरी कोशिश है कि हम एक डेवलपमेंट का ऐसा प्रोसेस बनाएं कि इसमें कोई पीछे ना रह जाए, कोई सूबा पीछे ना रह जाए, इलाका पीछे ना रह जाए, लोग पीछे ना रह जाए। एक इंक्लूसिव डेवलपमेंट, जो कि मैं बार बार लोगों को समझाता हूं कि मदीना की रियासत दुनिया की तारीख का सबसे कामयाब मॉडल था, तारीख का हिस्सा है ये सबको पता है कि दुनिया की तारीख में वो 622 से शुरू हुआ, और वो जो 10 साल में मॉडल बनाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो दुनिया की तारीख का सबसे कामयाब मॉडल है। और वो मॉडल था ही ये कि उन्होंने एक एलीट क्लास के लिए नहीं वो रियासत बनी थी, उसने एक अवाम को ऊपर उठाया था, और उसमें इंसाफ था, माशी और अदालती इंसाफ, और उसमें मेरिट थी। तो ये आपने सारी चीजें कर दी ना, आपने ट्रांसपेरेंसी ले आए, आप मेरिट ले आए, और देख लें कि कौम को इसका कितना फायदा है। और इंशाल्लाह हमारी कोशिश ये है कि अगले जो हमारे 2 साल हैं, पौने 2 साल, उसमें इंशाल्लाह जो भी हम कनेक्ट करेंगे, ये आगे जाके जो सारा हमारा जो वेस्टर्न साइड है, जो पीछे रह गई, अब देखें यहाँ सारा, अब इस सारे इलाके से वो वजीरिस्तान कबायली इलाका वो भी कनेक्ट हो जाएगा इससे, जैसे जैसे बलूचिस्तान के इलाके में आप चलते जाएंगे ये सारे कनेक्ट हो जाएंगे, इससे एक पूरा मुल्क में इनकलाब आ जाएगा। वो इलाके जो बिल्कुल जिधर से लोग सारे पढ़े लिखे लोग छोड़ के आते थे, वो अब लोग वापस वहां जाएंगे क्योंकि वहां इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ जाएंगी, ट्रेवल टाइम कम हो जाएगा, कनेक्टिविटी आ जाएगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो रूट है ये सीपैक का हिस्सा है, और सीपैक का फायदा ये है कि इस वक्त चाइना दुनिया में सबसे तेजी से जो मुल्क आगे बढ़ रहा है वो चाइना है, तो उसके साथ उसके प्रोग्राम के ओवरऑल आ जाएंगे, तो इंशाल्लाह इस मुल्क का जो फ्यूचर है, जो मुस्तकबिल है, इंशाल्लाह वो बहुत रोशन है। शुक्रिया। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान तकरीब से खिताब कर रहे थे।